दोस्तों इस गांव में आज एक बहुत ही ज्यादा अमीर बंदा आता है और पूरे गांव के औरतों को एक बहुत आसान चैलेंज देता है। और गेम का रूल ये होता है इन घूमती हुई डब्बों में वोल को डालकर दिखाना होता है। जो कोई ऐसा कर लेगा उसे एक ब्रांड न्यू एक्टिवा दिया जाएगा। और एक्टिवा का नाम सुनते ही गांव के सभी औरत यहाँ पर इकट्ठा हो जाते हैं इस गेम को खेलने के लिए। और एक एक करके सभी औरत इस गेम को जीतने का ट्राई करते हैं, लेकिन कोई भी इस वोल को इन डब्बे तक पहुंचा नहीं पा रहे। तभी एक चाची जी आते हैं और बोलते हैं आज तो मैं ये एक्टिवा जीत कर ही जाऊंगा। दोस्तों क्या ये चाची जी इस एक्टिवा को जीत पाएंगे? लेकिन वह देखने से पहले वीडियो को एक लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि मेरे चैनल पे इस महीने के अंदर 6000 सब्सक्राइबर्स पूरा हो जाए। और ये क्या दोस्तों, इस चाची जी ने तो गेम को जीत लिया।